अखां ते पट्टी बन के बई पाल कर दे नवें सवेरे दी धियां नू कुखां विच मार के आस कर दे खुशियां दे बेड़े दी धियां दे बिन मुक जू रिश्ते कल्ले मुंडियां नू की करना ए जिथे पुत्तां ने छठ साथ देना उथे धियां ने आके खड़ना ए जिथे पुत्तां ने छठ साथ देना उथे धियां ने आके खड़ना ए सुने गुट पाइयां दे रह जाने कौन रखड़ी आन सजावेगा सब रस्मां पूरियां करके भी सेरा मुख ते की तो बनावेगा सुने गुट पाइयां दे रह जाने कौन रखड़ी आन सजावेगा सब रस्मां पूरियां करके भी सेरा मुख ते की तो बनावेगा हर गल मन दियां अगे होके ना धियां दे बिन सरना ए जिथे पुत्तां ने छड साथ देना उथे धियां ने आके खड़ना ए जिथे पुत्तां ने छड साथ देना उथे धियां ने आके खड़ना ए बच्चियां ने आके खड़ना ए उथे धियां ने आके खड़ना ए ਘੂੜਾ ਜੋ ਸੰਸਥਾ ਵੱਲੋਂ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਭਰੂਣ ਹੱਤਿਆ ਨਾ ਕਰੋ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਣ ਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਇਸ ਘੂੜੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਇਸ ਤੋਂ ਤੁਰੰਤ ਅਲਾਰਮ ਵੱਜ ਕੇ ਅੰਦਰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇਸ ਘੂੜੇ 'ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਸੰਭਾਲ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਉਹ ਬੱਚੇ ਦੀ ਪਰਵਰਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਭ ਆਸਰਾ ਮਾਨਵਤਾ ਦਾ ਘਰ ਉਹ ਸੰਸਥਾ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਬੱਚੀ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਪੰਘੂੜਾ ਤੁਸੀਂ ਲਗਾਇਆ ਕਿ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸੰਭਾਲ ਸਕਦੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਛੱਡ ਦਿਓ ਅਸੀਂ ਸੰਭਾਲ ਲਾਂਗੇ ਅਤੇ ਆ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਵੀ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਪਿਆਰੀ ਬੱਚੀ ਆਈ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਉਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਬੱਚੀ ਆਈ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਦਿਨ ਦੀ ਸੀ ਅਤੇ ਉਸ ਦੀ ਹੁਣ ਹਾਲਤ ਕੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਮਾਜ ਦੇ ਲਾਈਕ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਮੁੱਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ ਮਤਲਬ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਅਵੇਅਰ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਅਤੇ ਸੰਵੇਦਨਸ਼ੀਲ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਮੁੱਦੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਗਾਤਾਰ ਯਤਨਸ਼ੀਲ ਹੋ ਚੱਕਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਸਮੁੱਚੀ ਤੁਹਾਡੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਖਾਲਸਾ ਟੀਵੀ ਦੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਵੀ ਕਰਦਾ ਅਤੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲੂਟ ਵੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਤੰਦਰੁਸਤੀਆਂ ਅਤੇ ਸ਼ਕਤੀਆਂ ਬਖਸ਼ੇ ਅਤੇ ਇਸ ਬੱਚੀ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਕਿ ਇਹ ਕੱਲ੍ਹ ਬੱਚੀ ਆਈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ 3:50 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਕ੍ਰੈਡਲ 'ਚ ਪਈ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਕਹਿ ਲਓ ਬੈੱਲ ਲਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਵੱਜਦੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਜੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਡਿਊਟੀ ਹੈ ਸੇਵਾਦਾਰਾਂ ਦੀ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹੈ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਇਸ ਮਿਸ਼ਨ 'ਚ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਹੋਰ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਵੀ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਭਰੂਣ ਹੱਤਿਆ ਨਹੀਂ ਪੰਘੂੜਾ ਵੀ ਮਤਲਬ ਫੀਮੇਲ ਜਿਹੜਾ ਫੀਟੀਸਾਈਡ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕ੍ਰੈਡਲ ਕਿ ਜੇਕਰ ਜਿਹੜਾ ਹਰ ਇੱਕ ਜੀਵ ਜਿਹੜਾ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਦੇ ਸੰਤੁਲਨ ਨੂੰ ਕਾਇਮ ਰੱਖਣ ਦੇ ਲਈ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਸਿਰਜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜੇਕਰ ਵਿਚਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੰਤੁਲਨ ਜਿਵੇਂ ਮੀਂਹ ਦਾ ਪੈਣਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹਰ ਇੱਕ ਮੌਸਮਾਂ ਦੀ ਤਬਦੀਲੀ ਹੋ ਗਈ ਕੁਛ ਵੀ ਹੈ ਇਹ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਦਾ ਇੱਕ ਐਸਾ ਇਹ ਚਲਨ ਹੈਗਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਭੇਜੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬੈਲੈਂਸ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਮੇਲ ਅਤੇ ਫੀਮੇਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਲੜਕੇ ਅਤੇ ਲੜਕੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਵਿਗੜਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸਾਡੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰਲਾ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦੀ ਹਾਲਤ ਵਿਗੜ ਗਈ ਹੈ ਅੰਦਰੋਂ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਗਏ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਕੁਦਰਤ ਨੇ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਬਣਾਇਆ ਇਸ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਨੂੰ
एक इंसान बनाया, पर साढ़े काम जिहड़े आ उह दसदे आ कि साढ़े अंदरला इंसान बहुत कमज़ोर हो चुकिया ते बहुत हद तक वह मर चुकिया हैगा, क्योंकि होर असी साथी संसार दे उत्ते इस धरती दे उत्ते इस प्लैनेट दे उत्ते अर्थ दे उत्ते देखदे आ कि जिन्हें भी ऑर्गनिजम हैं जिन्हें भी जीव जंतु हैं तो होर उन्हें देखते हैं कोई पंछी भी देखते हैं तो वह इदा कई बार फैसला जिहड़ा कदे नहीं लैंदा देखिया कि अपने बच्चे नूं जन्म तो बाद एकदम उस तो दूर चला जाए। तो मनुख जिहड़ा हैगा उहदे विश्वास कह लो या उहदी मजबूरी कह लो या उहदी कमजोरी जिन्हों वह मजबूरी का लेवल ला दिंदा हैगा, मतलब उहदे अंदर संसार के प्रभाव ऐसे बन गए हैं कि वह अपने बच्चे इहो जिहे हालातों के विच किहदे हवाले छड्ड के जांदा इहनूं तां फिर उही दस के जा सकदा हैगा। तो ये बड़े मतलब एक साढ़े समाज के हालातों के उत्ते साढ़े समाज की तस्वीर के उत्ते बहुत बड़े सवाल हैं। जिवें तुसीं कहिंदे एक पासे तां बहुत सारे अज भी बैठे साढ़े कोल ते बहुत लगातार रोज़ ही रूटीन दे विच ही सानू फोन आउंदे आ कि सानू बच्चा चाहिए सानू बच्ची चाहिए है, तो दूजे पासे ये हालात भी सामने आउंदे आ। असीं बार बार ये वैसे बेनती करदे आ रहे हैं कि बच्चे नू जेकर तुहानू लगदा कि तुसीं बच्चे नू पाल नहीं सकदे, जिहनू अणचाहिया बच्चा तुहाडे लई उह तुसीं नहीं चाहुंदे उहनू, तो उन्होंने झाड़ियों के ना सुटो, उन्होंने डस्टबिन के ना सुटो। जो कोई थोड़ी बहुत वड्डी मजबूरी बनी गई है तो क्रैडल च पायो, वो उत्ते कोई थोड़ा कोई थोड़ा पुछेगा नहीं, तो वह आराम ना असी जाके बाद दे भी उस बच्चे मतलब अपने परिवार का साढ़े का मैंबर बनेगा वो, तो पर उसके नाल कभी भी इदा ना सोचो कि उन्हें दूर कितने छड़ दिता जाए। किवें पता लगे आपां भी उहदे विच जदों बच्ची आई है दिन दे विच? उह तां जी हर वेले फिर साढ़े ड्यूटियां दिन रात दी अगे सेवा धरन दी लगियां होईयां, उहदे विच एक बैल सिस्टम लगी हुई है। अच्छा। ते वो बैल जिहड़ी हैगी है नाल दी नाल वज जांदी है अंदर। ते असीं कितने दिन दा होएगा जी बच्चा इह? उहदे विच नाल पर्ची लिख के पाई हुई है कि उहदी जिहड़ी बर्थ है वो 9 तरीक दी हैगी है, ते 11 तरीक नूं अज 12 है। हाँ जी 11 तरीक नूं साडे कोल मिलिया, मतलब दुपहरे ही मिलिया। 2 दिन दा बच्चा सी। ते हाँ उहदे विच इदां लगदा सी वी पूरे 2 दिन दा वी नहीं है। अच्छा। ते बच्ची दी सेहत जिहड़ी हैगी है जां उहदे आपां हाथ पैर देखते सी बहुत ही मतलब परमात्मा ने कहो भी है ना उन्होंने बहुत अच्छा कह लो भी योजा नूर, तो आस है कि परमात्मा की कृपा के नाल उस हर चीज़ जी हैगी लोड़ी वो गल वक्री है भी वह माँ तो नहीं है ना किसी भी कीमत पर जोड़ा घाटा पूरा होने वाला हों, पर उस बच्ची की उस वेले केयर के लिए होस्पिटल शिफ्ट हो गई, होस्पिटल थोरोली चैकअप हो रहा हूँ बार बार। हाँ जी बल्कि असी स्पैशली कह के डॉक्टर भी चंगे तरीके स्पैशलिस्ट डॉक्टर चंगी तरह चैक कर, क्योंकि बच्चा छोटा माँ तो एकदम अलग होया भी ताकि कोई इन कॉम्प्लीकेशनस ना हो, लगे हुए दिन रात साढ़े दो सेवादार नर्सिंग स्टाफ का सीनियर केयरटेकर जोड़े है तो वह दिन रात उन्होंने उत्तर सेवा के हाजिर हैं कल दे ही, तो रिपोर्ट है कि बच्चा ठीक ठाक रिपोर्टा आ रही हैं। अजिहा क्यों होंदा है कि अज बहुत धर्म का भी बोलबाला है लोगों ने कितने घाट है यही कि बच्चों जो ढिडो जम के इस तरह लवारस कर दिता जाता सुट दिता जाता है कि धियां तो पुत्रां का कोई फर्क नहीं अज दे साबित कर दिता है धियां ने, पर फिर भी क्यों बहुत समझा जाता? बिल्कुल जो तुसीं गल कहने चीज़ों असं हंडाउंदे आ रहे हैं, इत्थे जदों भी कोई मापे भुल जाते हैं घर के रास्ते कोई जिवें मानसिक परेशानियां करके या डमेंशिया करके उन्होंने उम्र का फैक्टर होंदा है, जिवें बच्चे थोड़े सहारे की लोड़ है बजुर्गों को भी उस तरीके उन्होंने मानसिक हालत कई बार थोड़ी ढिली हो जाती है घर के रास्ते भुल जाते हैं, उहदे विच लड़के भी आउंदे आ पर वड्डी गिणती लड़कियां दी है। लड़कियां आ के जदों उन्हां नूं पता लगता भी साडी माँ इत्थे है ते साडा प्यो इत्थे है ते उह अपने पेके परिवार दे विच जाण दे लई मतलब पिछे नहीं हटदियां भावें उन्हां नूं काफ़ी मुश्किलां दा सामना करना पवे। बिल्कुल जी इंसानियत बड़ी उह है जदों असीं देखदे हां जिवें हुण इह बच्चा देखिया पंगूड़े दे विच आया इकदम कितने एक तो मन के आता कि तुम जो परोपकार कर रहे हो उसकी संभाल हुई, पर दूजे पास मन के एक अजिहा भावुकता आती है कि इसनों कभी जिंदगी भर अपने माँ बाप मिल सकनगे, कि अजे जिमें हम तुम की गल के अवेयरनैस की बहुत घाट है जागरूकता नहीं है इसनों जिते धार्मिक पद्धर से भी होर विचारा के साखियों के नाल नाल यह भी बहुत लोड़ उत्थे सरकारी पद्धर से भी जतन होने चाहिए ने कि लोग जागरूक होण अपने दे लई पराए इस तरह ना होण, छोटे छोटे जेकर जंबदियां भी सुट दिता जाए बजुर्ग होयां भी सुट दिता जाए इंसानियत का जिवें तुसीं दस्सिया कि काल पै रहा। बिल्कुल बिल्कुल ये बार बार चीज़ जिहड़ी है सामने आ रही है, इहदे विच जिहड़े भी विचारवान सज्जण है वह बड़े चिंतित है इस गल का बड़ा वो चिंतन करते हैं भी आने वाले दिन कैसे होंगे।
अज मतलब जिहड़ा नौजवान हैगा ते अज दा जिहड़ा मनुख हैगा भी वह अपने बजुर्गों नूं बुरी तरह बोझ समझ रहा वड्डी गिणती च विरलियां नूं छड्ड के जिहड़े नहीं बोझ समझदे उन्हां नूं सलूट है परमात्मा उन्हां नूं शक्तियां बख्शे ते सानूं उन्हां तों प्रेरणा लैण दी जिहड़ा हैगा वह भी बल बख्शे पर वड्डी गिणती जो सानूं फोन आउंदे आ जदों क्लास वन ऑफिसर तक सानूं बार बार कह दिंदे आ कि एक नहीं आउंदा जी कल भी कई फोन आए रोज़ ही आउंदे आ कि मतलब साढ़े पिता जी इदां दी हालत विच ते मतलब जिहड़े शब्द वो वरतदे आ वह नहीं सब तो वरते जाते ते मैं क्या तुसी बचपन च की करदे सी तुहानूं पता तुसी की करदे सी मैं क्या असी भी करदे सी ते अज आपां बजुर्गां नूं इदां मतलब इस दृष्टिकोण तो ट्रीट करांगे वो फिर थोड़ा जिहा टोन तो चेंज होई पर पैसे पदार्थ की उन्हां कोई कमी नहीं है पर मापिआं नूं किवें बोझ समझा जांदा है तो यह बड़ा चिंतन का विषय है भी आने वाले दिन होणगे किदां दे इत्थे क्योंकि इहो जिहे माहौल दे विच जिहड़ियां जिवें आपां देखदे आं सरकार दीआं वड्डीआं ड्यूटियां बणदीआं आ सरकार किवें बच्चिआं नूं तैयार करे जिहड़े टीचर है उन्हां नूं किदां मतलब सेंसिटिव बनावे कि हाँ असीं बच्चिआं दी परसनैलिटी जिहड़ी हैगी आ उह किदां बनाउणी हैगी आ ते उहदे नाल अच्छे अफसर भी बनाउणा है पर उस तों पहलां एक अच्छे इनसान प्रोसीजर जो हैगा ना अडोपशन दा प्रोसीजर असीं नाल दी नाल फिर उहदे विच पा दिंदे ते तां कि बच्चिआं नूं फिर जेकर उह मापे जिहड़े सी रब वल्लों जिन्हां दे थ्रू धरती ते आई है जी उह नहीं तां कम से कम जिहड़े इशूलैस कपल है भी ये बच्चा उन्होंने को जा सके तो इनू भी मतलब उस तरीके नाल फिर प्यार मिल सके तो जिंदगी दे कुछ बनने का मौका मिल सके। बिल्कुल जी जो जीवन दे विच धर्म नूं आधार बना के किवें जीया जा सकता है बहुत इस तरह के केस जिवें प्रभ आसरा देख सकते हो समाज दे विच देखते हैं अज भी असीं पिंड खैरपुर विखे यही माता दा एक केस देखिया है कई बिना छत्तां तों रुलदे ने इलाज लई तरस रहे ने रोटी नूं तरस रहे ने साढ़े सामने जेकर अजिहा हो रहा है तो साडे विच दया दा काल उह धर्म ही ना होण दा सवाल होवेगा। सो सानू किते ना किते अपना चाहीदा भावें सरकारां नहीं पूरा करवाइए जिथे धर्मी जिवें प्रभ आसरा दे विच अज मानवता दी सेवा हो रही है। तुहाडे सारयां दे नाल रविंदर सिंह वजीदपुर खालसा टीवी चैनल न्यू चंडीगढ़।